اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لأهله والصلاة والسلام على أهلها الحمد لله الذي جعلنا من المتمسكين بالقرآن الكريم وبولاية أمير المؤمنين وأئمة المعصومين عليهم السلام تمام تر تعریفیں خدائے وحدہ لا شریک کے لیے درود اور سلام محمد اور اہل بیت محمد علیہ الصلاۃ والسلام کی ذوات مقدسہ پر حمد ہے اس خدا کی کہ جس نے ہمیں اور آپ کو قرآن کریم ولایت امیر المؤمنین اور دیگر ائمہ علیہم السلام کی ولایت سے متمسک کیا۔ عقائد امامیہ میں کی جانے والی گفتگو کا یہ آٹھواں دور ہے اور ہم ان مباحث میں فقہ، اجتہاد اور مرجع کی موضوعات کے اوپر گفتگو کر رہے ہیں۔ یہیں سے ہم اپنی بات کو آج انشاءاللہ آگے بڑھائیں گے اور جو موضوعات ہمارے موضوع بحث آج رہیں گے ان میں چند تقلید سے متعلق مسائل ہیں۔ تقلید ہماری عملی زندگی میں کس حد تک اور کس طریقے سے کار فرما ہے، کن امور میں ہمیں تقلید جو ہے وہ کرنا چاہیے اور کن پر تقلید جو ہے وہ واجب ہے۔ مجتہد جامع الشرائط کی شرائط کیا ہوتی ہیں اور خود مجتہد جامع الشرائط کو مجتہد جامع الشرائط کہتے کیوں ہیں اور اس کی شناخت کے طریقے اور حصول فتاوی کے ذرائع کیا ہیں۔ گزشتہ درس میں ہم نے عمومیت کے ساتھ تقلید کے موضوع پر بات کی تھی اور خصوصیت کے ساتھ ائمہ، یوں کہہ لیجئے کہ دور ائمہ میں موجود ان چیدہ چیدہ شخصیات کا تعارف کرایا تھا کہ جنہوں نے اس وادی میں اس انداز سے قدم رکھا کہ وہ فقہی معاملات پر گرفت رکھتے تھے اور عوام الناس کے لیے آسانیاں پیدا کرتے تھے، لوگ ان سے اپنے مسئلے دریافت کیا کرتے تھے، جن میں ساسہ بن سوہان، زید بن سوہان، یہ دونوں بھائی خود مولا علی کے دور میں موجود ہیں اور اسی انداز سے دیگر صحابہ اور رفقاء ائمہ طاہرین کے ہونہار شاگرد اس انداز سے رہے۔ محمد بن مسلم ایک اور نام آپ کے سامنے پیش کیا تھا جو کہ چھٹے امام کے دور میں موجود ہیں اور امام کے حکم سے مسجد کوفہ میں آپ تشریف فرما ہوا کرتے تھے اور لوگ آپ سے استفادہ کیا کرتے تھے اور ہر ہر موضوع پر محمد ابن مسلم ان کو حکم خدا سے اور ثقافت اہل بیت علیہم السلام سے آگاہ کیا کرتے تھے۔ بالکل اسی انداز سے یہ سلسلہ پھر جاری اور ساری رہا یہاں تک کہ نوابین اربع کا دور آتا ہے اور نوابین کے بعد پھر ہم نے ہر ہر صدی میں موجود
چیدہ چیدہ فقہا اور مراجعین کا تذکرہ اپنے گزشتہ درس میں کیا تھا. تو ہم نے دیکھا کہ بلا فصل اس وقت کے بعد سے اب تک ہم نے دیکھا کہ ائمہ اربع جو نوابین اربع کے دور کے بعد سے اب تک بلا فاصل ہم نے دیکھا کہ اجتہاد کا اور فقہا کا جو سلسلہ ہے وہ جاری اور ساری رہا تائید امام علیہ الصلوۃ والسلام سے. آج گفتگو کو مزید آگے بڑھاتے ہیں اور امید کرتا ہوں کہ میری آج کی جو جو مباحث ہیں وہ یقیناً اگر اس میں کچھ ایسی نکات ہوں کہ جو کہ گزشتہ درس سے متعلق ہوں جو کہ یقیناً ہیں, تو جنہوں نے گزشتہ درس نہیں لیا ہے ان کے لیے ضروری ہے کہ وہ اس درس کو لینے کے بعد پھر اس درس کو لیں. تو آئیے بحث کا آغاز کرتے ہیں. اس سلسلے میں ہم نے دیکھا کہ جو تقلید اور ہماری عملی زندگی, اس عنوان پر ہم اپنے آج کے لیکچر کا آغاز کرنا چاہیں گے. دیکھیے, پروردگار عالم نے جب انسان کو خلق کیا, موجودات کو خلق کیا, تو اس نے ان تغیرات کو بھی خلق کیا جس سے مخلوق متغیر ہوا کرتی ہے. چنانچہ اس نے قوانین کو وضع فرمایا, خلق فرمایا. ان قوانین میں کچھ قوانین وہ ہیں جو قوانین تکوینیہ کہلائے اور کچھ قوانین وہ ہیں کہ جو کہ قوانین تشریعہ کہلائے. قوانین تکوینیہ وہ قوانین تھے کہ جن کے اوپر جو کہ کار فرما ہیں کائنات میں, اور یوں کہیے کہ خودگار قوانین ہیں, جس شے پر, جس وجود پر وہ قانون لاگو ہے, اس وجود کا اپنا کوئی اختیار اس قانون کے ہونے یا نہ ہونے میں نہیں ہے. مثلا یہ سورج کا گردش کرنا, اپنے مدار پہ گردش کرنا, یہ جو فزکس کے قوانین ہیں, جو کیمسٹری کے قوانین ہیں, یہ وہ قوانین ہیں کہ جن کے اوپر یہ جہاں جہاں بھی لاگو ہیں وہاں اس نفس کا اس پر کوئی اختیار نہیں ہے. سورج اپنی مرضی سے حرکت نہیں کر رہا اور نہ ہی اپنی مرضی سے وہ اپنے راہ کو سے ہٹ سکتا ہے, جس پر مولا علی علیہ الصلوۃ والسلام بھی ہمیں اس حقیقت سے پردہ اٹھاتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ وَأَتْقَنَا صُنْعَ الْفَلَكِ الدَّوَّارِ فِي مَقَادِيرِ تَبَرْجِ, اس نے مقادیر قرار دیے ہیں, اس نے آربٹس قرار دیے ہیں, اور یہ سیارے اپنے اپنے آربٹس میں گردش کر رہے ہیں. چاند اپنی منازل کو طے کرتا ہے, چاند کو بتانا نہیں پڑتا کہ تم نے اب اس انداز سے یہاں جانا ہے. چاند نے جو قانون بیان کر دیا, جو گردش کا قانون وضع ہو گیا, کائنات اسی اپنے اس مرکز کے گرد گھوم رہی ہے. اسی انداز سے خود ہماری اگر اپنے موجود کی بات کی جائے تو اس میں بھی بہت سارے قوانین ہیں کہ جو کہ کار فرما ہیں, اور ہم دیکھتے ہیں کہ ان قوانین میں خصوصیت کے ساتھ ہمیں نظر آتا ہے. مثلا یہ جو ہمارے رگوں میں خون کا دوڑنا ہے,
ये जो हमारे जिस्म के अंदर जो निज़ाम मुख्तलिफ मौजूद हैं, निज़ाम हज़म है, निज़ाम तनफ़ुस है, और मुख्तलिफ जिसे आप सर्कुलेटरी सिस्टम या रेस्पिरेटरी सिस्टम या डिफरेंट सिस्टम्स के नाम से याद करते हैं, तो ये ख़ुद एक मुनज़्ज़म मजमूए हैं और ख़ुद अपने अपने काम को बेहतर जानते हैं। अगर इसमें हमने देखा कि ये जो निवाला हम अपने दहन में रखते हैं और चबाने के बाद निकल लेते हैं, तो बस ये जो इख्तियार है इस निवाले पर, ये हमारे जब तक दहन में है तब तक तो इख्तियार है, लेकिन जब हम इसे निकल लेते हैं तो अब इसका असर हमारे जिस्म पे क्या होगा, इस पर हमारा कोई इख्तियार नहीं है, इसने अपना काम करना है। ये निवाला ये नहीं देखेगा कि ये किसी मोमिन के शिक्म में जा रहा है या किसी काफ़िर के शिक्म में जा रहा है, किसी मासूम के शिक्म में जा रहा है या किसी गैर मासूम के शिक्म में जा रहा है। इसने अपना काम उसी अंदाज से करना है कि जो कि इसकी फितरत में परवरदिगार ने वदियत किया है। चुनाचे अगर कोई मासूम अगर जहर खा लें खुदा न खास्ता, या उनको जहर दे दिया जाए, तो जहर के असरात जो इंसानी जिस्म पर मरतब होते हैं वो वैसे ही हुआ करेंगे। वो जिस अंदाज से इंसान के जिस्म पर जो असरात मरतब हुआ करते हैं जहर के वजह से, हम ये देखेंगे कि वो बिल्कुल वैसे ही मुरतब होना शुरू हो जाएंगे। वो ये नहीं देखेंगे कि ये मासूम के ऊपर जो है वो मासूम के शिकम में चूंकि जहर गया है तो वो उस पर अमल दरामद उसके ऊपर असरअंदाज नहीं होगा। और बिल्कुल उसी तरह अगर कोई गैर मासूम उसे खाए तो उस पर भी जहर के असरात वैसे ही मरतब होंगे। कोई काफिर खाए तो उस पर भी जहर के असरात बिल्कुल उसी तरीके से मरतब होंगे। अब देखना यह है कि ये कौन से कानून है, ये तकवीनन कानून है, जो कि आप तो फिजिक्स का कानून कहें, केमिस्ट्री का कानून कहें, लेकिन ये जो निवाला आपने उठाया था, ये निवाला आपके लिए जायज है या नाजायज? इसका खाना आपके लिए सही है, हलाल है या हराम है? इसका फैसला कौन करेगा? ये इख्तियार किसके हाथ में है? ये इख्तियार आपके हाथ में है। आप यहाँ रुक सकते हैं, आप अपने हाथ को रोक सकते हैं, आप जो हैं हलाल की तरफ ही, आपको चाहिए कि आप वो लुक्मा लुक्माए हलाल हो, लेकिन अगर वही लुक्मा हराम हो तो यकीनन हराम खाने के बाद अगरचे उसने अपने कानून के तहत डाइजेस्टिव सिस्टम में तो वैसे ही अमल उसका अंजाम पाएगा, लेकिन इसका उठाना या ना उठाना ये आपके अख्तियार में है। तो इसका मतलब ये हुआ कि दो तरह के कवानीन में जो कवानीन तशरीई हैं वहाँ मेरा इख्तियार मौजूद है, और जो कवानीन तकवीनिया हैं वहाँ मेरा इख्तियार मौजूद नहीं है। तो जहाँ मेरा इख्तियार है वहाँ मैं मुमकिना इख्तियार का गलत इस्तेमाल भी कर सकता हूँ, और जैसा कि हम देखते हैं कि दुनिया में गलत इस्तेमाल होता है, तभी तो जालिम मजलूम की मिल्कियत को गस्ब करता है, तभी तो जालिम मजलूम के ऊपर जुल्म करता है कि वो अपने इख्तियारात का नाजायज फायदा उठाता है। बिल्कुल उसी तरीके से अगर देखें इसको कुरान की जुबान में इसराफ भी कहते हैं। लो आपको चूंकि आप एक मकतबी नज़रिए से वाबस्ता हैं, आप अशिया को कुरान की निगाह से देखने से आशना हैं, तो कुरान इन अशिया को इसराफ के तौर पर जानता है। इसराफ किसे कहते हैं? किसी शय का बेजा इस्तेमाल, अशिया का वहाँ इस्तेमाल जहाँ ज़रूरी ना हो, जहाँ उनका इस्तेमाल जायज़ या ज़रूरी ना हो,
वहाँ जब उसका इस्तेमाल किया जाता है तो फिर हम देखते हैं कि यहाँ मसलन मसलन अगर हम जैसे ही आपके सामने इसराफ का नाम लेते हैं तो आपके जहन में रुपया और पैसा ही आ जाता है कि वहाँ जहाँ बहुत ज़्यादा पैसा खर्च कर दिया जाए, जहाँ बहुत ज़्यादा रुपया खर्च कर दिया जाए वो इसराफ है। नहीं, इसराफ का माना जो है वो ज़रा वसी तर है, और वो इस अंदाज़ में कि अगर परवरदिगार ने आपको कुदरत दी है तो ये आप उसकी इताअत में इस्तेमाल करेंगे। अगर आपने खुदा की नाफरमानी में अपनी कुदरत का इस्तेमाल किया तो ये भी इसराफ के ज़ुमरे में आएगा कि यहाँ आपको अपनी कुदरत का इस्तेमाल नहीं करना था लेकिन आपने किया। बिल्कुल इसी अंदाज से हम ये देखते हैं कि ये भी बमानाए इसराफ तसव्वुर किया जाता है। यहीं से बात को मज़ीद आगे बढ़ाते हैं। अब जब परवरदिगार आलम ने मुझे और आपको इस अंदाज से ये इख्तियार दिया है तो अब इस इख्तियार का मुमकिना गलत इस्तेमाल हो सकता है। तो मुझे कैसे पता चलेगा कि इस वक्त मैं अपने इख्तियार का सही इस्तेमाल कर रहा हूँ या गलत इस्तेमाल कर रहा हूँ? ये जो फ़ेल मैं अंजाम दे रहा हूँ ये मेरे लिए जायज़ है या नाजायज़ है? हुक्म खुदा मेरे इस फ़ेल के बारे में क्या कहता है? तो यकीनन इस फ़ेल को सेहत को मालूम करने के लिए मुझे उन मनाबे की तरफ रुजू करना होगा कि जहाँ पर मुझे बयान किया जाएगा कि आपका ये जो काम आपने अंजाम दिया है या देना चाहते हैं वो मतलब जायज़ है या जायज़ नहीं है, हलाल है या हराम है, मुस्तहब है या मकरूह है या मुबाह है। तो यकीनन मुझे इसके लिए मनाबे की तरफ, जो बुनियादी मनाबे हैं उनकी तरफ रुजू करना होगा। लेकिन जब मैं ये देखूंगा कि उन मनाबे की तरफ रुजू करना सिर्फ किसी शय का पढ़ लेना काफ़ी नहीं है, बहुत सारे उलूम हैं कि जिन पर महारत जब तक ना हो तब तक हम उस शय की, किसी शय की हकीकत का इदराक नहीं कर सकते। तो हमें उन उलूम का जब तक इदराक ना हो, जब तक हम वो उलूम हासिल ना कर सकते हो, तो हम ये देखते हैं कि हम उन उलूम तक हम नहीं पहुंच सकते, हम उसकी हकीकत तक नहीं जान सकते। मसलन एक शख्स को अरबी नहीं आती और इन मनाबे के जो ज़ुबान है, जो कुरान और सुन्नत की ज़ुबान है, वो अरबी है। अब अगर किसी शख्स को अरबी नहीं आती, और अरबी भी कौन सी अरबी, जो लुगतुल आम्मा नहीं लुगतुल फसाहा है, फसीह अरबी है, कुरान की अरबी है, ऐसी अरबी कि जिसके लिए खुद अरबों को समझाना पड़ता है, कुरान का तर्जुमा अरबी जबान में किया जाता है, अरबी का तर्जुमा अरबी जबान में किया जाना क्या माना? यानी ये इस बात पर दलालत करता है, इस शय पर दलालत करता है कि जब तुम अरबी जबान का तर्जुमा अरबी जबान में करते हो तो यकीनन इस बात की तरफ इशारा होता है कि तुम अरबी नहीं जानते, अरबी के उसूल और कवायद को तुम नहीं जानते, तुम अरबी के बहुत सारी इस्तिलाहात से आशना नहीं हो, तो तुम्हें उन आशनाई करने के लिए, सिखाने के लिए, बताने के लिए उसका तर्जुमा किया जाता है। बस अब हम ये देखते हैं कि ये तो फ़कत ज़बान की बात हुई है, और फिर बसा औक़ात किसी हुक्म तक पहुंचने के लिए दीगर उलूम का सहारा लिया जाता है, जिन उलूम में अगर महारत ना हो तो उनका उनसे इस्तिफादा करना अवामुन्नास के लिए मुमकिन नहीं है। तो ऐसी सूरत में फिर हमारी जिम्मेदारी क्या होगी? ऐसी सूरत में हमारी अमली ज़िंदगी, जब हमें ये बात मालूम हो कि हमारी ज़िंदगी में जो हम अमल करने जा रहे हैं मुमकिन है कि वो अमल जायज़ ना हो, हराम हो, तो हम अगर उस हराम पर अमल कर लें या
अगर हम कोई काम अंजाम दे रहे हैं मसलन, और हमें मालूम है कि अगर उस काम को एक खास अंदाज से अंजाम ना दिया गया तो वो अमल बेकार हो जाएगा, तो अक्ल का तकाजा क्या है? अक्ल का तकाजा ये है कि उस शय को उसको उसी अंदाज से किया जाए कि जिस अंदाज से किए जाने का हक है। अरे एक छोटी सी मिसाल से समझ लीजिए, अगर आप घर में मसलन, ख्वातीन इस मिसाल को बहुत जल्दी समझ जाएंगी, अगर आप घर में कोई डिश बनाना चाहते हैं, कोई नई किस्म की कोई ग़िज़ा तैयार करना चाहते हैं, तो उसके लिए आपको उसकी रेसिपी की ज़रूरत है, क्योंकि आप नहीं जानते कि इसको कैसे बनाना है, तो क्या कीजिएगा? यकीनन आप उसकी रेसिपी को डाउनलोड करते हैं, आप देखते हैं कि क्या शय लेनी है, कब लेनी है, कितनी मकदार में लेनी है, कितनी देर उसको पकाना है, किस माहौल में रखना है और किस अंदाज से सर्व करना है। अगर आपको ये बात मालूम है कि अगर ज़रा सा भी तनासुब गलत हो गया तो फिर वो शय सामने नहीं आएगी जिसके लिए आप मेहनत कर रहे हैं। तो अकलन ज़रूरी है कि उसके बारे में मालूम किया जाए। बस इसी अंदाज से हमारे रोज़मर्रा के मामलात भी हैं कि जिस तरीके से हम ये देखते हैं कि अगर हमें ये बात मालूम हो कि नमाज पढ़ने के दरमियान में अगर कोई अमल ऐसा अंजाम दे दिया गया कि जो कि नमाज की सेहत पर असरअंदाज होगा और नमाज बातिल हो जाएगी, तो फिर हमें ज़रूरी है, हम पर अकलन वाजिब है कि हम तहकीक करें और हम उस उमूर पर, उन मामलात पर हमारे पास दलील होना चाहिए और हमारे पास उस शय की का इल्म होना चाहिए जो के उस फ़ेल को फासिद कर देता है। तो यहाँ पर हमें ज़रूरत है कि यकीनन हम मुमकिना तीन सूरतों में से कोई एक सूरत अपनाएं। जिस अंदाज से मैंने आपके सामने मुकदमाती बहस को रखा है, मजमूई तौर पर हमने देखा कि इस्लाम के जो निजात बख्श कवानीन हैं उनको तीन अंदाज से मुनकसिम किया गया है। इसीलिए उसूल दीन और एतिकादी उलूम हैं, अखलाकी मसाइल हैं और फुरू दीन और अमली अहकाम हैं। ये जो फुरू है, ये जो अमली अहकाम है, ये जो फुरू दीन करार पाए हैं, यहाँ हम देखते हैं कि हमारी जिंदगियों में जिस अंदाज से हमने देखा कि जो काम हम कर रहे हैं उसमें जो हमारे अफ़आल हैं उनसे मुताल्लिक जो इल्म है वो हम यहाँ पर फुरू दीन के अंदर पढ़ा करते हैं। जो पहला है वो तो उसूल दीन है, यानी जहाँ अकायद की बहस है, जहाँ अकायद का मामला है। दूसरा अखलाकी मसाइल हैं, जिसको आप इल्म अखलाक उस अंदाज से मुनकसिम करते हैं, अगरचे बाज़ उल्मा इल्म अखलाक को अव्वल दर्जे पे रखते हैं और एतिकादी उलूम को दोनों दर्जा दिया जाता है, ताकि यूँ कह लीजिए कि जो इंसान की खुलकियत है उसका बयान पहले किया जाता है। रसूलुल्लाह का जो तरीक़ा तबलीग था वो क्या था? 40 साल तक आपने किस अंदाज से तबलीग की? वो यही अखलाक हसना के एतबार से, अपने किरदार को सामने रख के, अपने गुफ्तार को सामने रख कर आपने अपनी ज़िंदगी को नमूना बनाया, और फिर सामने ज़िंदगी को सामने रख कर सवाल भी यही किया कि अगर कहूँ कि इस पहाड़ के पीछे से फ़ौज आ रही है तो यकीन कर लोगे? तो सबने कहा क्यों नहीं, हम जानते हैं आपने कभी गलत बयानी नहीं की। अपनी सिदाकत का, अपनी अमानत का पहले जो है वो एतराफ़ करवाया और उसके बाद कहा कुल ला इलाहा इल्लल्लाह, उसके बाद फिर अकायद को सामने रखा। जनाजे अर्ज ये कह रहा था कि फुरू दीन में हम ये देखते हैं कि इल्म की मुतअद्दिद शाखें हमारे अफ़ाल के अंदर, हमारी ज़िंदगी में हम देखते हैं बहुत से उलूम हैं।
तो एक फर्द किसी एक शोबे में खास महारत रखता है लेकिन दूसरे शोबे में महारत नहीं रखता मसलन, तो उसके लिए क्या वजीफा है? एक प्रोफेसर है और अगर बीमार हो जाता है तो किसी डॉक्टर के पास इलाज के लिए जाएगा यकीनन, पलंबर के पास नहीं जाएगा। अगरचे प्रोफेसर हैं, इल्म रखते हैं, उसके बावजूद वो डॉक्टर के पास इलाज करने जाएंगे। यही अंदाज डॉक्टर का है। अगर डॉक्टर को कुछ इल्मी मशवरे चाहिए हो तो कानूनी मशवरे चाहिए हो तो किसी कानूनदान के पास जाएगा, ना कि किसी मसलन किसी केमिस्ट के पास, किसी दूसरे शोबे में काम करने वाले किसी इंजीनियर के पास चला जाए है, या किसी पेंटर के पास चला जाए। नहीं, उसको अगर मशवरा चाहिए तो कानूनदान के पास जाना होगा। इल्मे तिब का माहिर डॉक्टर ज़रूर है लेकिन कानून का माहिर नहीं है। तो इसी तरह से हम ये देखते हैं कि रोज़मर्रा की ज़िंदगी में हम अहकाम जो अपने मसाइल हैं उसके लिए किसी माहिर की तरफ रुजू करते हैं। अहकाम इलाही भी यकीनन मखसूस उनका जो मंबा है वो क़ुरान और पैगंबर अकरम और अइमा अलैहिमुस्सलाम के फरामीन है, जिनकी ज़बान अरबी ज़बान है। उन तक पहुँचने के लिए बहुत से उलूम हैं, बहुत से इल्मी जीने हैं जिनको तय करना ज़रूरी है। तो वो मतालिब और उलूम और मआरिफ जो कुरान मजीद और अहादीस अहले बैत अलैहिमुस्सलाम में आए हैं उनका समझना और हल करना इस मामले में आसान नहीं है। बसा औक़ात एक सादी सी इबारत सामने होती है लेकिन हम उस सादी सी इबारत को देख कर भी फैसला नहीं कर पाएंगे कि ये बात हमारे लिए दुरुस्त है या दुरुस्त नहीं है, या ये हुक्म यहाँ पर मौजूद है या नहीं है। तो इस एक ख़ास महारत को जो शख्स हासिल कर लेता है वो यकीनन अरबी ज़बान के अदब से भी आशना होता है और उन उलूम से भी आशना होता है जो कि इन मसाइल को पहुँचने के लिए ज़रूरी हुआ करते हैं। मसलन तफसीर का इल्म है और दराया का इल्म है, हदीस शनासी का इल्म है, इल्म रिजाल है, हदीस के रावियों की शनाख्त का इल्म है, उसूल फ़िक्ह का इल्म है। ये तमाम के तमाम उलूम के हासिल करने के बाद, अरबी ज़बान पर गिरफ्त के बाद, सकाफ़त अरबी और सर्फ और नहव की तालीम हासिल कर लेने के बाद फिर इंसान उस मकाम पर पहुँचता है कि वो इतना साहिब नज़र हो जाता है कि जब मनाबे की तरफ नज़र करे तो उसे मसले का हल नज़र आ जाता है। इस सूरत में इसकी शरई जिम्मेदारी, इसकी अकली जिम्मेदारी क्या बनती है कि ये उन लोगों को भी बयान करे कि जो लोग नहीं जानते। अपनी गुफ्तगू को हम इब्तदाई मरहले में मुकदमाती बहस थी यहाँ तक ले आए हैं और यहीं से फिर अपनी बात को अपने दर्स के अगले हिस्से में बयान करेंगे। तब तक के लिए वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु।